الحمد لله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العلي العظيم، وبلغنا رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. یہ گزشتہ اتوار میں آیت نمبر 186 سورہ بقرہ کی آیت نمبر 186 کا ذکر گزشتہ اتوار کیا تھا، اس کی تفسیر بیان ہوئی تھی، اور کچھ باتیں دعا کے تعلق سے میں نے عرض کی تھی کہ دعا ہمیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں زیادہ سے زیادہ کرنی چاہیے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرنا یہ اپنی عاجزی اور رب کی ربوبیت کا اظہار ہے، بندہ اپنی بندگی اور اپنی عاجزی کا اظہار کرتا ہے. خود اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک میں بہت سے مقامات میں ہمیں دعاؤں کا حکم دیا، اے بندے تو مجھ سے مانگ میں تجھے دوں گا، اے بندے تو مانگ میں حاضر ہوں، جب بھی تو مجھے پکارے گا، مجھ سے دعا کرے گا، میں تیری دعا سنوں گا، بے شک وہی دعا سننے والا ہے، وہی ہماری پکاروں کو سننے والا ہے. اور رب فرماتا ہے کہ جب کوئی پریشان حال، کوئی مضطر رب کو پکارے تو پھر، یعنی اگر کوئی مضطر پکارے تو رب کے سوا کوئی اور سننے والا نہیں ہے، پریشانیاں دور کرنے والا اللہ تبارک و تعالیٰ. تو دعا مانگنا عبادت ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ سرکار فرماتے ہیں کہ دعا مانگنا یہ عبادت ہے، بلکہ دعا یہ تمام عبادتوں کا مغز ہے، یعنی اس کی اصل ہے، اور اس کے بے شمار فائدے ہیں. جیسا کہ ایک فائدہ یہ کہ ہم دعا کے ذریعے سے اظہار بندگی کرتے ہیں اور اپنے آپ کو اللہ کی بارگاہ کا محتاج سمجھتے ہیں. جب جب بندہ رب کی بارگاہ میں حاضر ہو کر رب سے دعا کرتا ہے، التجائیں کرتا ہے، گڑ گڑاتا ہے، تو اسے یہ احساس ہوتا ہے کہ میں کچھ بھی نہیں، میں کچھ بھی نہیں، جو کچھ ہے وہ اللہ کی ذات ہے، میں تو کچھ بھی نہیں. اور یہی اگر ہم یعنی کثرت سے دعائیں کریں، زیادہ سے زیادہ دعائیں کریں، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے دل میں بھی اور ہمیشہ کے لیے یہ بات بٹھا دیتا ہے، جم جاتی ہے. اب کہیں بھی ہو، ہم کبھی یہ تصور اپنے اندر پیدا نہیں کریں گے کہ میں کچھ ہوں، ارے ہم کیا ہیں، جو کچھ ہے وہ اللہ کی عطا ہے، ہم تو اللہ کی بارگاہ کے محتاج ہیں. حالانکہ اللہ تو سب کچھ جانتا ہے، ہماری دعاؤں کو جانتا ہے، ہم نہ مانگے تب بھی جانتا ہے، اور وہ ایسا علیم و خبیر کہ ہمارے مانگنے سے پہلے جانتا ہے، جو ہماری ضرورتیں جو ہمیں نہیں پتہ وہ بھی جانتا ہے، یعنی وہ ضرورت جو ہماری بعد میں پیدا ہونے والی ہے، ہمیں ابھی ضرورت نہیں ہے، لیکن کچھ دنوں بعد وہ ضرورت ہمیں پیش آنے والی ہے، ابھی وہ ضرورت نہیں ہے، رب پہلے سے جانتا ہے کہ میرے بندے کو یہ ضرورت پیش آئے گی. تو جب جانتا ہے تو اسے مانگنے کی، دعا مانگنے کی ضرورت کیا؟ جب وہ جانتا ہے کہ میرے بندے کو اس کی ضرورت ہے تو عطا کر دے، ہمیں مانگنے کی ضرورت کیا ہے؟ تو یہ مانگنے کی ضرورت یوں کہ ہم رب کی بارگاہ میں بھکاریوں کی طرح حاضر ہوں، سوالیوں کی طرح حاضر ہوں، اور پھر رب سے مانگے تو اللہ تبارک و تعالیٰ جو قادر مطلق ہے، وہ بے نیاز، وہ بے پرواہ، اسے ہماری پرواہ نہیں، وہ تو بڑا بے نیاز ہے، اسے ہماری ضرورت نہیں. لیکن جب ہم اس بات کا اظہار کرتے ہیں، مولا تجھے ہماری ضرورت نہیں لیکن ہمیں تو تیری ضرورت ہے، اب جب ہم اس کے دربار میں، اس کی بارگاہ میں بھکاریوں کی طرح حاضر ہو جاتے ہیں، تو پھر اللہ تعالیٰ ہمیں پسندیدہ بنا لیتا ہے، ہمیں اپنا محبوب بناتا ہے. اور جب ہم اللہ کی بارگاہ میں سوال کرتے ہیں نا، تو ہم جس سے مانگتے ہیں وہ ہمارے نزدیک محبوب ہوتا ہے، محبوب ہوتا ہے. تو گویا کہ بندہ اپنے رب کو محبوب بنا رہا ہے، بندہ اپنے رب کو محبوب بناتا ہے. اسی طرح دعاؤں سے اطاعت الہی کا جذبہ پیدا ہوتا ہے، اطاعت الہی کا جذبہ. ہم رب سے صرف مانگ مانگ کر، اللہ یہ عطا کر، وہ عطا کر، وہ عطا کر، تو دل میں ایک یعنی خیال پیدا ہوتا ہے کہ میں مانگتا تو ہوں لیکن کم از کم اس کے لیے کچھ کروں تو صحیح، پھر مانگوں، صرف دعائیں مانگ. بہت سے ایسے لوگ ہوتے ہیں، ابھی کل ہی ہمارے ایک بھائی سے بات چیت ہو رہی تھی کہ بھائی ہمارے اندر یہ ہوتا ہے کہ بھائی پانچ جمعرات بھرو، یعنی مراد یہ ہے کہ بھائی پانچ جمعرات تک فلاں بزرگ کے مزار پر حاضری دو،
سات جمعرات پڑھو، سات جمعرات فلاں مزار پر حاضری دو تو تمہارا کام ہو جائے گا. اب صرف مزار کے چکر لگانے سے کام پورا نہیں ہونا. رب نے اس آیت مبارکہ میں یہ فرمایا میں قریب ہوں، میں تمہاری حاجتوں کو جانتا ہوں، لیکن پھر بھی تو مان اور جب تو مانگے گا تو پھر میں لبیک کہوں گا. اجیب دعوت الداعی اذا دعانی، جب بندہ مجھے پکارتا ہے، مجھ سے مانگتا ہے تو میں کہتا ہوں لبیک، میں اس کی پکار کو سنتا ہوں، لبیک کہتا ہوں، میں حاضر ہوں، بول. لیکن رب فرماتا ہے کہ یہ دعا قبول کر، میں نے سنا تیری بات کو، سنا میں نے لبیک بھی کہا کہ میں حاضر ہوں، لیکن اب تھوڑی سی ایک شرط ہے. وہ شرط کیا ہے؟ رب فرماتا ہے کہ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي، فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي، میری بھی مان، میں تیری مانوں گا. پہلے تم مانگ تو رہا ہے لیکن پہلے تو میری مان، میری مان. اب جب ہم اس کی مانیں گے، اچھا یہاں رب نے فرمایا کہ فَلْيَسْتَجِيبُوا لِي وَلْيُؤْمِنُوا بِي، تم میرا کہا مانو اور مجھ پر ایمان لاؤ. ایمان کو بعد میں، ماننے کو پہلے. یہ یعنی کہ تم میری اطاعت کرو، میرے احکامات پر عمل کرو. جب میری اطاعت کرو گے، میرے احکامات پر عمل کرو گے تو پھر اس کا فائدہ اور حال یہ ہوگا کہ ایمان کا نور تمہارے دلوں میں چمکنے لگے گا. اور پھر جب تم مجھے اس طرح یعنی کہ تم اطاعت کر کے پھر مانو گے، اطاعت کر کے احکامات بجا لا کر پھر مانو گے تو رب فرماتا ہے اب تو عطا کر ہی دوں گا، پھر خالی ہاتھ نہیں چھوڑوں گا. حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ آپ فرماتے ہیں کہ بندہ اللہ کے رسول سے روایت کرتے ہیں کہ جب بندہ رب کی بارگاہ میں ہاتھ پھیلاتا ہے تو اللہ تعالیٰ حیا فرماتا ہے کہ اس کے ہاتھوں کو خالی واپس لوٹا دے، اسے حیا آتی ہے. لیکن وہ کمی ہمارے اندر ہوتی ہے کہ رب خالی ہاتھ لوٹا دیتا ہے، وہ ہماری کمی ہوتی ہے. تو ہمیں دعائیں زیادہ سے زیادہ مانگنے سے یہ بھی احساس پیدا ہوتا ہے کہ مجھ میں کچھ کمی ہے، تبھی تو دعا پوری نہیں ہوئی. تو ہم اپنے آپ کو مکمل کرنے کی، اپنے آپ کو کامل کرنے کی کوشش کرتے ہیں. پھر یہ کہ یہ دعا انبیاء کرام کی، رسولوں کی سنت ہے. ہم ہر پیغمبر نے ہر موقع پر دعائیں کی، اب کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ کوئی پیغمبر، کوئی نبی کسی موقع پر دعا نہ کرے. جیسے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام آپ انہیں دیکھیں، جب انہیں آگ میں ڈالا جا رہا تھا، تو حضرت جبریل امین علیہ السلام تو تسلیم آئے، اے ابراہیم، اے خلیل اللہ، کوئی حاجت ہے تو مجھ سے کہو. کہا نہیں، تجھ سے تو کوئی ضرورت نہیں، تیری کوئی حاجت نہیں. کہا ٹھیک ہے، تو پھر اللہ سے دعا کرو، تم تو چپ چاپ بیٹھے ہوئے غلیل میں، وہ جو غلیل تیار کیا تھا ہے نا، تو کہتے تم منجنی اس میں تم چپ چاپ بیٹھے اللہ سے دعا کرو. تو ابراہیم علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جس کے لیے ڈالا جا رہا ہوں وہ میرے حال کو بہتر جانتا ہے، بتانے کی ضرورت نہیں ہے. تو وہی حال تو ہمارا بھی ہے، ہمارا رب ہمارے حال کو بہتر جانتا ہے، اسے بتانے کی کیا ضرورت، مانگنے کی کیا ضرورت. لیکن بات ایسی نہیں ہے. اب حضرت ابراہیم کو دیکھیں، دوسرے مقامات میں دیکھو، دوسرے موقعوں پر دیکھو تو وہ اللہ سے خوب دعائیں کرتے ہیں. نیک فرزند کی دعا کی تو اللہ نے حضرت اسماعیل بھی عطا کی، حضرت اسحاق بھی عطا کی، دعاؤں سے مانگا ہے، حضرت اسماعیل کو دعاؤں سے مانگا، اور بھی بہت دعائیں کی ہیں حضرت ابراہیم نے، لیکن یہاں دعا نہیں کی. اور حضرت جبرائیل سے بھی کچھ نہیں کہا، رب سے بھی کوئی دعا نہ مانگی، کیونکہ یہ وقت امتحان تھا، یہ امتحان کا وقت تھا. اب یہاں دعا کہتے ہیں اللہ بچا لے بچا لے، کہتے ہیں یہ امتحان ہے، اللہ کے لیے آگ میں ڈالا جا رہا ہوں، اے مولا اگر تو اس پر راضی ہے کہ میں آگ میں جل جاؤں تو میں جلنے کے لیے تیرے لیے تیار ہوں. یہ موقع امتحان تھا، تو امتحان میں دعائیں نہیں کی جاتی، یعنی بچنے کی دعا نہیں کی جاتی. اب تو کامیابی کی، اور اسی لیے سرکار نے امام حسین کے لیے صبر کی دعا کی، بچانے کی دعا نہیں کی کہ حسین سے یہ بلا ٹل جائے، کرب و بلا کی بلا ٹل جائے، یہ دعا نہیں کی، لیکن صبر کی دعا کی کہ حسین جب امتحان میں کھڑا ہو تو اللہ تو اسے صبر عطا فرما، اسے ثبات قدمی عطا فرما، اسے کامیابی عطا فرما، یہ دعا کی، لیکن بچانے کی نہیں. تو حضرت ابراہیم بھی موقع امتحان میں تھے، امتحان تھا، تو حضرت ابراہیم نے سوچا اب اگر یہاں دعا کروں گا تو یہ تو بے صبری والا معاملہ ہو جائے گا کہ میری بارگاہ میں امتحان دے رہا ہوں، پھر اسی امتحان سے بچنے کی بات کر رہا ہے، تو یہ تو یعنی اب تو امتحان ہے، تو جو بھی ہو دیکھا جائے گا، جو بھی ہو دعا
जल जाएंगे तो अल्लाह के लिए, बच जाएंगे तो अल्लाह के लिए, जो भी होगा हाल वो अल्लाह के लिए होगा, अल्लाह की रजा के लिए। तो हज़रत इब्राहिम ने कोई दुआ ना की, तो ये मौका इम्तिहान था इसलिए दुआ ना की। लेकिन दिगर मकाम में हज़रत इब्राहिम ने दुआएं की, दिगर अम्बिया इकराम ने दुआएं की हैं। हज़रत ज़करिया को देखे मेहराब मरियम में खड़े होकर दुआ की। इससे एक बात ये पता चलती है कि औलिया इकराम, सालेहीन, अम्बिया इकराम के मज़ारात के करीब उनके मकामात में दुआ मांगना ये सुन्नत अम्बिया है और ये कबूलियत के मकाम है, ये मकाम कबूलियत है। बहरहाल तो ये कि यानी दुआ सुन्नत अम्बिया है, हर पैगंबर ने हर मौके पर दुआ की, हमें भी दुआएं करनी चाहिए। और दुआ अल्लाह तबारक व तआला को बड़ी प्यारी है, इसीलिए उसने कुरान में जगह जगह हमें दुआएं करने का हुक्म दिया। फिर ये कि हर मजहब ने दुआओं की रगबत दिलाई, ये नहीं कि सिर्फ इस्लाम ही में दुआ का हुक्म है, हर मजहब में, आप कोई भी मजहब ले लें, चाहे वो यानी आसमानी दीन हो चाहे गैर आसमानी दीन हो, कोई भी दीन हो, आप देखेंगे कि उसमें दुआ को बड़ी अहमियत है और हर मजहब वाला दुआएं करता है, चाहे वो जिससे भी करता हो, जिससे भी करता हो, अल्लाह से करता हो या गैरुल्लाह से करता हो, लेकिन दुआएं करता है और हर मजहब में दुआ है। तो ये तो हक दीन है और अल्लाह तो माबूद बरहक है और अल्लाह ही अता करने वाला, हकीकी अता करने वाला। तो हमें तो चाहिए कि हम उससे मांगे, हम उससे मांगे। ये और बात है कि फिर जैसा कि मैंने गुज़िश्ता इतवार बताया था कि कभी हमारी दुआ जल्दी कबूल हो जाए, कभी देर से हो, कभी आखिरत में मिले, लेकिन जब गैर मांगते ना अल्लाह उन्हें भी देता है, जब हम मांगते तो हमें भी मिलता है, गैर मांगते उन्हें भी मिलता है, लेकिन गैरों को जल्दी देता है, गैरों को जल्दी देता है। जो उसे नहीं मानते उसे तो फौरन अता करता है, फौरन दे देता है, और जो मानते हैं उसे थोड़ी देर से देता है। वजह क्या, उससे ये नहीं आप ऐसा मत समझे मेरी दुआ कबूल नहीं होती, चल मैं तो काफिर ही हो जाता हूँ, माशाल्लाह, ऐसा नहीं, बल्कि ये यानी दुआओं की कबूलियत में ताखिर होना मकबूलियत की अलामत है। यानी गोया कि अल्लाह के यहाँ तुम्हारा कुछ तो मकाम है, कुछ तो मकाम है, तो अल्लाह तुम्हारी दुआ कबूल करने में देर कर रहा है। बगदाद का आलम यह था कि कहत साली पड़ी, सख्त कहत साली होगी बगदाद शरीफ में। उस वक्त जो बादशाह था बगदाद में, उसने यानी सारे मुसलमानों को जमा किया, उसने हुक्म दिया, ऐलान करवा दिया, सारे मुसलमान, कोई गैर मुस्लिम ना आए, सारे मुसलमान शहर के बाहर मैदान में निकलो, हम दुआ करेंगे। सारे मुसलमान निकले रो रो कर, गिड़गिड़ा कर, आजीज़ी इंकसारी के साथ, बड़ी तड़प के साथ, बेचैनियों के साथ उन्होंने रब की बारगाह में दुआएं की, बहुत दुआएं की, बारिश नहीं बरसी, बारिश नहीं बरसी। बादशाह अपने मुसलमानों को लेकर वापस आ गया। अब यहूदी जो थे, यहूदी अहले किताब, यहूदी, उन्हें कहा कि भाई तुम भी जाओ, तुम दुआ करो, देखते हैं भाई तुम्हारी दुआ कुछ काम आ जाए, तुम दुआ करो। यहूदी गए, हाथ उठाए और रब की बारगाह में दुआ की, फौरन बारिश बरसना शुरू हो गई, फौरन बारिश बरसना शुरू। अब मुसलमान भी हैरान परेशान, बादशाह भी हैरान परेशान, माजरा क्या है, मुसलमानों ने इतनी दुआ की, दुआ कबूल नहीं हुई और बारिश नहीं बरसी, और ये यहूदी गए अभी तो दुआ के लिए हाथ उठा, दुआ बस इतना कहा अल्लाह बारिश बरस, उन्होंने जो भी अपना खुदा ए खुदा ए खुदावंद या जो भी कहा होगा, वो अपनी जबान में जो भी कहते हो बस कहा। हालांकि अरब में तो यहूदी नसारा भी अल्लाह ही कहते हैं, इलाही कहते हैं, है ना। तो बहरहाल उन्होंने दुआ की कि बारिश बरसा, फौरन बरसना शुरू। अब बड़े बड़े औलमा से, उस जमाने में जितने औलमा थे, सबसे बादशाह ने पूछा, भाई बताओ ये हिकमत क्या है, वजह क्या है, ऐसा ऐसा क्यों हुआ। और बड़े बड़े औलमा भी हैरान परेशान, आखिर ये तो बड़ा गड़बड़ मसला हो गया, मुसलमानों के दिल में ये शक पैदा हो सकता है कि हम हक पर नहीं है, यहूदी हक पर है, कि उन्होंने हाथ उठाया बारिश बरस गई, मुसलमान रोता रहा, गिड़गिड़ाता रहा, मांगता रहा, बारिश नहीं बरसी, किसी का यानी किसी के पास जवाब नहीं था, किसी आलिम के पास। हते साहिब ने अब्दुल्ला तश्तरी रहमतुल्लाह ताला ने, आप बादशाह की बारगाह में आए और आपने आकर कहा है बादशाह इसका जवाब मेरे पास है। कहा क्या जवाब है? का जवाब ये है कि हम मुसलमान हैं, अल्लाह ने हमें इस्लाम अता किया, अपना कलमा अता किया, अपना रसूल अता किया, अपनी किताब कुरान पाक अता की, और अल्लाह तबारक व तआला की हम इबादत करते हैं, हम अल्लाह के बंदे हैं, हम अल्लाह के मानने वाले हैं, तो अल्लाह हमें महबूब रखता है।
और जब अल्लाह के महबूब उसकी बारगाह में ऐसे गिड़गिड़ा कर रो रो कर आजिज़ इंकसारी से दुआ करते हैं, अल्लाह को ये अदा बड़ी पसंद आती है, अल्लाह को ये अदा बड़ी पसंद आती है, तो रब खुश होता है और चाहता है कि मेरा बंदा ऐसे और मांगे, मुझे ये अदा बड़ी पसंद है। और ऐसा होता है ना, आप किसी दावत में गए, आपको हलवा बड़ा पसंद आया। अब हलवे का सिस्टम अक्सर जगहों पर, कुछ ही जगहों पर होता है कि डबल मिल जाए, अक्सर जगहों पर ये होता है कि पहले थोड़ा सा दिया, उसके बाद खाना जितना हो खाओ, हलवा मत मांगना, इसलिए वो थोड़ा सा बनाया है ना। तो अब बड़ा प्यारा बड़ा जोरदार हलवा बना था, आपको बड़ा टेस्टी लगा, बड़ा पसंद आया। अब आप फिराक में थोड़ा सा मिल जाए, थोड़ा सा हलवा मिल जाए, वापस से यानी कोशिश कर रहे, थोड़ा सा हलवा ला, वो कहते हैं नहीं देगा, वो नहीं देगा। आप यानी ट्राई कर रहे हो, किसी करीब वाले को कोई रिश्तेदार मिल गया है ना, उसके शादी वाले का रिश्तेदार, उसे कहा, उसने कहा भाई कोई चीज चाहिए तो मांगो, यार थोड़ा सा हलवा दे दो। तो आप चाहते हो कि वो पसंदीदा चीज आपको दोबारा मिले, अल्लाह ताला को आपकी ये अदाएं इतनी पसंद आई कि रब चाहता है तो ऐसे ही मांगा कर मेरी बारगाह में, तू मुझे बड़ा पसंद आ रहा है, बड़ा पसंद आ रहा है, तो अल्लाह चाहता है कि और मांग और गिड़गिड़ा, मैं तुझे ऐसा ही देखता रहूं, तू मांगता रहे मैं तुझे देखता रहूं, तू मुझसे सवाल करता रहे और मैं तेरी इन अदाओं को देखता रहूं। तो अल्लाह इसलिए ताखिर कर, ये नहीं कि नहीं देगा, तू और मांग, अल्लाह तुझे उससे भी ज्यादा अता फरमाएगा, जितना तूने मांगा उससे भी ज्यादा अता करेगा। तो ये अदाओं का यानी मसला है कि हम अल्लाह के महबूब होते हैं तो अल्लाह को हमारी अदाएं पसंद आती है, हम गिड़गिड़ाते हैं रोते हैं तो रब देने में ताखिर करता है कि बंदा आज गिड़गिड़ा है तो अब अगर नहीं दूंगा तो दोबारा आएगा और दोबारा ऐसे ही गिड़गिड़ाएगा, मजा आ जाएगा। तो फिर अल्लाह ताला ताखिर करता है। और वो यहूद कहते आए, अल्लाह के दुश्मन थे, अल्लाह के दुश्मन, अल्लाह के फरिश्तों के दुश्मन, अल्लाह के रसूल हज़रत ईसा के दुश्मन, मोहम्मद अरबी के दुश्मन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो अब वो आए, आकर दुआ की, अल्लाह को उनका मांगना पसंद ही नहीं आया। तो अब जैसे एक भिखारी आकर मांग करता हो तो यानी सेठ जो होता ना, झुंझला कर अपने नौकर से कहता है एक रुपया देकर इसको साइड कर। तो वैसे ही अल्लाह ताला अपने फरिश्तों से कहता है इनको दो, जल्दी से हटाओ मेरी बारगाह से, ये मांगने नहीं चाहिए, ये मुझे पसंद ही नहीं है, ये मुझे पसंद नहीं, तो इनको हटाओ जल्दी से, ये जो मांगते हैं दे दो। तो कहते हैं बारिश बरस गई, फौरन बरसी, जल्दी से बरसी। तो बहरहाल ये जो है एक अल्लाह तबारक तआला की ये भी एक अदा है दुआओं के कबूल करने की, कि ताखिर हो तो हमें दुआओं से घबराना नहीं चाहिए, ताखिर से डरना नहीं चाहिए, बल्कि और ज़्यादा मांगे। तो बहरहाल अल्लाह तबारक तआला को जो है दुआएं बड़ी पसंद है, दुआ से अल्लाह की रहमतें कायम रहती है, जब तक हम दुआएं करते रहेंगे अल्लाह की रहमतों का की बारिशें बरसती रहेगी। और हर हमारी सारी इबादतें जो है वो मुअल्लक रहती है, वो दुआओं की मुंतज़िर होती है, कि इबादत के बाद जैसे ही दुआ जाती है हम कहते हैं अल्लाहुम्मा तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम, अल्लाह हमारी दुआओं को कबूल फरमा, तू सुनने वाला जानने वाला। अब जैसे ही दुआ जाती है हम दुआ करते हैं तो दुआ जो है वो इबादतों को भी साथ ले जाती है, दुआ इबादतों को भी साथ ले जाती है। तो हमारी इबादतों के कबूल होने का एक अहम जरिया हमारी दुआएं हैं। इसी तरह हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से अल्लाह तबारक तआला ने फरमाया कि एक काम मेरा एक काम तेरा, तेरा काम है मुझसे दुआ करना, मुझसे मांगना, मेरा काम है तुझे अता करना, तेरी दुआओं को कबूल करना। तो इसलिए हमें दुआएं करते रहना चाहिए। दुआ के कुछ आदाब हैं, दुआ के कुछ अदब हैं, आदाब हैं। वो क्या कि दुआ के वक्त हमें चाहिए कि हम अपनी हथेलियों को आसमान की तरफ उठाएं। जैसे कोई भिखारी भीख मांगता है ना, सवाल करने वाला, तो सवाल ऐसे नहीं करता, या सवाल ऐसे नहीं करता, वो सवाल यूं करता है, अपने हथेलियों को हमारी तरफ, हाथों को बढ़ाता है कि अल्लाह के नाम पर दे। तो अब ये अल्लाह के नाम पर मांगता है तो हम दे देते हैं, तो हम अल्लाह से मांगेंगे तो क्या अल्लाह नहीं देगा, और उसके महबूब के नाम पर मांगेंगे तो ये भी यानी दुनिया का दस्तूर है कि जो महबूब होता है उसके नाम पर मांगो तो दे दिया जाता है। शादी होती है तो दुल्हन के नाम पर मांगा जाता है, दूल्हे के नाम पर मांगा जाता है, औलाद के नाम पर मांगा जाता है, अल्लाह के नाम पर मांगा जाता है, हम दे देते हैं।
तो अब हम अपने अल्लाह के महबूबों के नाम से मांगते हैं, ए अल्लाह तू अपने महबूब के सदके में अता फरमा दे, तो अल्लाह भी अपने महबूब का सदका अता कर देता है, अता कर देता है। तो बहरहाल ये जो है हमें दुआ करनी चाहिए, तो दुआ के आदाब में से किए कि हमारी हथेलियां दोनों हाथों की वो आसमान की तरफ हो, आसमान की तरफ हो, हाथ फैले हुए, हाथ फैले हुए और अल्लाह की बारगाह में उठे हुए होने चाहिए। बहुत से लोग जो है ना वो जब यानी दुआ करते हैं तो उनका हाल ये होता है दुआ के वक्त, उनका हाल ये होता है दुआ के वक्त ऐसे ही बैठे, हाथ ऐसे रख के बैठे, कुछ जो है ऐसे बैठे हुए, कुछ ऐसा हाथ अल्लाह से मांग रहा है, मांग रहा है। ये मांगने का तरीका तो नहीं है, ये तो मांगने का तरीका है। अल्लाह से मांगना है तो फिर सवाली बन जाओ, भिखारी बन जाओ अल्लाह की बारगाह के। तो हाथ हमारे हथेलियां यानी इस तरह हम अल्लाह की बारगाह में हाथ उठाएं और फिर हमारे यानी निगाहें हमारे हाथों पर हो और फिर हम यानी नीची निगाह करके गिड़गिड़ा कर हम रब की बारगाह में दुआएं करें, अल्लाह से मांगे, अल्लाह जरूर अता फरमाएंगे कि बंदे के हाथ उठे हुए ये खाली लौट आए, ऐसा नहीं होता। और इस तरह हाथ उठाने के बाद हम तरीका ये अदब ये कि हम दुरूद पाक सबसे पहले पढ़ें। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक सरकार इशारत फरमाते हैं कि अल्लाह तबारक व तआला दुरूद को कभी रद्द नहीं फरमाता। बहुत सारी दुआएं रद्द हो सकती है, इबादतें रद्द हो सकती है, लेकिन अल्लाह दुरूद को रद्द नहीं फरमाता। तो हम शुरू में भी और आखिर में भी दुरूद कर दें, स्टार्ट में भी और लास्ट में भी दुरूद पढ़ लिया, स्टार्ट वाला कबूल हो रहा है, लास्ट वाला कबूल होना ही है, तो फिर बीच वाला रब छोड़ नहीं देगा। जब शुरू वाला कबूल लास्ट वाला कबूल तो बीच वाला अल्लाह जाने नहीं देगा, उसे भी अल्लाह महफूज कर ही लेगा कि पहला भी कबूल उसके बाद जो आ रहा है और लास्ट वाला यानी लास्ट वाला पहले वाला स्टार्ट और लास्ट दोनों कबूल है तो दरमियान वाला भी उसके दुरूद के सदके में कबूल हो ही जाएगा। तो हम शुरू में दुरूद पढ़ लें, आखिर में दुरूद पढ़ लें, उसके अलावा अल्लाह की हम्द सना बयान करें, अल्लाह की तारीफ बयान करें। यानी हम ऐसे कलमा के अल्लाह ने हमें सूरह फातिहा में भी हमें दुआ का ये तरीका सिखाया कि हम पहले अल्लाह की हम्द बयान करें, उसकी तारीफ बयान करें, और जब तारीफ बयान करेंगे तो फिर अल्लाह राजी होगा, अल्लाह राजी होगा तो हमारी दुआओं पर अता फरमाई देगा। और साथ ही साथ हम आजिज़ी इनके सारी अपने गुनाहों से तौबा करें, अपने गुनाहों की माफ़ी तलब करें और फिर रब की बारगाह में दुआ करें, तो इंशाअल्लाह अल्लाह तबारक व तआला हमारी दुआओं को कबूल ही फरमा लेगा। हदीस मुबारक में आता है एक दूसरा अदब, ये हदीस मुबारक में आता है कि अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में दुआ करने के लिए सबसे अहम चीज़ जो है वो है रिज़्क हलाल, हलाल का खाना, हलाल का खाना। हम अगर रिज़्क हलाल इस्तेमाल करते हैं यानी हलाल का खाते हों तो फिर अल्लाह ताला हमारी दुआओं को रद्द नहीं फरमाएगा, अल्लाह हमारी दुआओं को कबूल फरमाएगा। लेकिन पूरी ज़िंदगी पूरा दिन सवाल करते रहें, पूरा दिन दुआ करते रहें और हराम का खाते रहें तो फिर हमारी दुआएं कबूल नहीं होने वाली, फिर दुआ कबूल नहीं होगी। कूफा में शहर कूफा में कुछ ऐसे लोग थे, एक ऐसी जमात थी जो बड़ी मुस्तजाब थी, अल्लाह की बारगाह में जो भी दुआ करती अल्लाह कबूल फरमाई लेता, एक ऐसी जमात थी। अब बगदाद में जो भी हाकिम बनकर आता, हाकिम बादशाह वहाँ का हाकिम बनकर आता, ये जमात जो है बददुआ करती वो हलाक हो जाता, उसका कुछ ना कुछ बुरा हो जाता, वो मर जाता, हलाक व बर्बाद हो जाता, ये बददुआ कर देते। अब्दुल मलिक इब्ने मरवान, अब्दुल मलिक इब्ने मरवान बादशाह यानी खलीफा था, उसने अपनी तरफ से कूफा का हाकिम बनाकर हज्जाज बिन यूसुफ को भेजा। ये इस उम्मत का सबसे बड़ा जालिम आदमी, बड़ा जालिम आदमी। तो हज्जाज बिन यूसुफ को अब्दुल मलिक इब्ने मरवान ने कूफा भेजा कि सब जो है ना बर्बाद हो जाते हैं, हज्जाज को भेजना चाहिए, बड़ा जालिम आदमी। उसे भेजा, जब वो गया तो उसने जाने के साथ, उसे पता था कि यहाँ बड़ा मामला खतरनाक है, वो कुछ ऐसे लोग हैं, ऐसे सूफिया जमात है कि जो दुआ कर देते हैं हाकिमों के हक में वो हलाक बर्बाद हो जाते। जाते ही पहला काम किया, उस जमात को दावत दे दी, दावत दी भाई मेरे यहाँ खाने आ जाओ, पहली दावत है ना। अब ये सारे आए तो उनके सामने खाना रखा, खाना खा चुके, खाना खा लिया, अब बैठे। अब हज्जाज बिन यूसुफ ने कहा अब इनकी बद्दुआ कोई काम की नहीं, अब ये चाहे लाख दुआ करें इनकी दुआ कबूल होने वाली नहीं,
और सारे हैरान परेशान, ऐसा क्यों कह रहा है बंदा। किसी ने उससे पूछा, ये तो खाना खाकर चले। किसी ने पूछा भाई ऐसा क्यों, कहा कि इसलिए कि मैंने हराम का माल खिला दिया है, हराम का माल खिला दिया, अभी हराम का खाकर बैठे हैं। ये लाख दुआएं करते रहे, अल्लाह इनकी दुआ कबूल करने वाला ही नहीं है। ये पहले हलाल का रिस्क खाते थे तो इनकी दुआएं कबूल हो जाती थी, मैंने हराम का खिला दिया अब कबूल नहीं होने वाली। तो दुआ की कबूलियत के लिए सबसे जो अहम चीज़ है वो ये है कि हम रिस्क हलाल खाएं। दुआ के वक्त हमारा दिल हासिल हो, एक तो होता है कि हम यानी ज़बान से याद है दुआ, हम यानी नमाज पढ़ ली तो रबना तिना फुदुनिया सन दुआ फिला करत सन दुआ के नाला बन्ना, याद थी वो बोल दिया, वो बोल दिया, सिर्फ बोलने की हद तक, मांगा नहीं है, मांगा नहीं बस ऐसे बोल दिया। हालांकि उसकी भी बरकतें कुछ ना कुछ तो मिल ही जाएगी कि वो दुआएं मासूर है। अल्लाह के रसूल ने ये दुआ का हुक्म दिया, रब ने कुरान में ये दुआ सिखाई, तो उसका कुछ ना कुछ फ़ायदा तो मिलेगा, लेकिन वो उतना फ़ायदा नहीं मिलेगा जो दुआ का होना चाहिए था। आपने इतनी अजीम दुआ की लेकिन आपको कुछ ना मिले, आप खाली हाथ लौटे। तो दिल का हाजिर रहना, दिल हाजिर रहे, कैसे कि हम दुआ करें ये दिल में, यानी इस दिल को हाजिर रख कर कि हम रब से मांग रहे हैं, रब्बना अल्लाहुम्मा रब्बना, यानी गोया कि हम वाकई अल्लाह को पुकार रहे हो, कुछ मांग रहे हैं, अगरचे आपको पता ना हो कि क्या मांग रहे हो, पता ना हो, लेकिन फिर भी आप दिल में ये हुजूरी लाएं, पैदा करें कि हम रब से कुछ मांग रहे हैं। अब रब्बना आतीना, अल्लाहुम्मा रब्बना आतीना फिद दुनिया हसना, अल्लाह तो हमें दुनिया में भलाइयां आता फरमा, मांग रहे ना, तो दिल में भी ये रखे कि अपने रब से हम मांग रहे। और फिर ये कि हम अगर उर्दू में अपनी जुबान में दुआएं कर रहे हो तो जो मकसद हो वो भी हम अपने दुआ के वक्त दिल में रखे, वो मकसद को भी जहन में रखे कि हम किस मकसद से दुआ मांग रहे, तो अल्लाह तबारक व तआला हमारी दुआओं को जल्दी कबूल फरमाएगा। और बेहतर ये कि सिर्फ अपने लिए दुआ ना करें। हदीस मुबारका में एक सहाबी आए, एक देहाती थे, अराबी थे, जो देहाती होते थे ना वो चूँकि सरकार की बारगाह में नहीं रहते थे, दूर रहते थे, कभी कभी आ जाते थे, तो उन्हें इतना पता नहीं होता था, सरकार के तरीके पता नहीं होते। तो वो आए, वो देहाती अराबी, और आने के बाद दुआ करने लगे, अल्लाह सिर्फ मुझे अता कर और सरकार को अता कर और किसी को मत अता कर, मस्जिद में दुआ कर रहे थे। सरकार ने उनकी दुआ के बाद उन्हें बुलाया और कहा अल्लाह के बंदे, अल्लाह के खसाने बड़े वसी हैं, उसे महदूद क्यों करता है कि सिर्फ मुझी को अता कर, सिर्फ अल्लाह के रसूली को अता कर, बाकी किसी को अता मत कर। अरे तू दुआ यूं कर या ना मुझे भी अता कर और सबको अता कर, जब तू अपनी दुआ में सबको शामिल करेगा तो अल्लाह तेरी सुने ना सुने इनके नाम पर तेरी सुन लेगा। सिर्फ तेरी दुआ तुझे, सिर्फ तुझे अता करे ना करे, लेकिन जब सबके लिए मांगेगा तो किसी के जरिए से अल्लाह सबको अता कर देगा। तो हमें चाहिए, यानी ये दुआ का अदब है कि हम सिर्फ अपने लिए ना मांगे, हम सबके लिए मांगे, सबके लिए दुआ करें। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी सबके लिए दुआ किया करते थे। अब दुआ के यानी चंद अवकात है, वैसे तो आप पूरा दिन दुआ कर सकते हैं, लेकिन कुछ ऐसे अवकात है जिसमें दुआ कबूल होती है, कबूलियत के चंद अवकात, उनमें से एक जुमा के दिन दो खुतबों के बीच में। जुमा के दिन पहला खुतबा हो गया, दूसरा भी हुआ नहीं और इमाम खतीब बैठता है तो दुआ करता है, उस वक्त आप जो भी दुआ करें अल्लाह आपकी दुआ कबूल फरमाए, ये कबूलियत का वक्त। दूसरा खुतबा खत्म हुआ और नमाज खड़ी होने वाली, उसके बीच में जो थोड़ा सा वक्त है ये वक्त भी कबूलियत का वक्त है। तीसरा वक्त जुमा के दिन, सूरत वैसे तो रोजाना मगरिब से पहले, ये दुआओं का वक्त है, लेकिन जुमा के दिन सूरज गुरूब होने से पहले यानी मगरिब से पहले ये भी दुआ की कबूलियत का वक्त है। एक बारिश के वक्त, बारिश यानी जब पहले यानी जब भी बारिश हो आप दुआ करें, अल्लाह आपकी दुआ कबूल ही फरमाएगा, क्योंकि उसकी रहमतें बरस रही है और इन रहमतों में आपने रब से जो भी मांग लिया अल्लाह अता फरमाएगा। तो बारिश के बरसते वक्त, मुर्ग के अजान के वक्त, यानी ये कि जब सुबह सुबह मुर्गा कुकड़े कूक बोलता है जोर जोर से, वो मुर्ग की अजान है, तो वो जब फजर में अर्ली मॉर्निंग जब वो चिल्ला रहा हो मुर्गा, वो चिल्ला कर आपको उठा रहा हो, तब आप उसकी आवाज़ सुनकर आप दुआ करें, अल्लाह ताला आपकी दुआ जरूर कबूल फरमा लेगा। इसी तरह हर रात में, रात के छठे हिस्से यानी रात के आखिरी वक्त में,
रात का जो आखिरी पहर होता है, आखिरी वक्त होता है, उस यानी वक्त में आप रब की बारगाह में दुआ करें, अल्लाह तबारक व तआला आपकी उस रात के आखिरी हिस्से में की हुई दुआ को भी कबूल फरमाएगा। रमज़ान में हर कोई जानता है इफ्तारी और सहरी के वक्त, सहरी और इफ्तारी के वक्त जो भी दुआ की जाए अल्लाह ताला कबूल फरमाता है। कुरान पाक ख़त्म हो तब जो दुआ की जाए अल्लाह कबूल फरमाता है। अजान के बाद की दुआ और इसी तरह हर फर्ज नमाज के बाद की हुई दुआ अल्लाह इन्हें भी कबूल फरमाता है। और शबे कद्र में, शबे बरात में, शबे कद्र में की हुई दुआएं ये भी अल्लाह तबारक व तआला कबूल फरमाता है। ये तो औकात थे, कुछ जगहें ऐसी हैं जहां अल्लाह ताला दुआएं कबूल फरमाता है। उनमें से एक बैतुल्लाह पर, खाने काबा पर जब पहली नज़र पड़े, पहली नज़र यानी आप चलते चलते मस्जिद हराम में दाखिल हो, अभी काबा दिख नहीं रहा है, जैसे ही काबे पर पहली नज़र पड़ी वहीं खड़े होकर दुआ करो अल्लाह कबूल फरमाई दे। तो जब खाने काबा पर पहली नज़र पड़े तब, फिर दूसरा है कि तवाफ़ के वक्त, तवाफ़ के वक्त मुल्तज़िम के पास, वहाँ मुल्तज़िम एक जगह है तो मुल्तज़िम के करीब आप वहाँ दुआ करें, और खाने काबा के करीब में एक यानी बैतुल चाहे जमजम है यानी जमजम का कुआं, तो जमजम के कुएं के पास खड़े होकर दुआ करें, जमजम पीने से पहले दुआ करें। अरे ये दोनों वक्त में भी अल्लाह ताला हमारी दुआओं को कबूल फरमाएगा। इसी तरह सफ़ा पर खड़े होकर, मरवा पर खड़े होकर सफ़ा के करीब यानी जब सफ़ा मरवा की सही के लिए आप गए तो पहले सबसे पहला काम सफ़ा पर खड़े होकर जाकर खाने काबा की तरफ चेहरा करके आपको दुआ करनी है, दुआ करनी, ये दुआ अल्लाह कबूल फरमाता है। फिर एक चक्कर पूरा किया मरवा पहुँचे, मरवा पहुँच कर भी आपको खाने काबा की तरफ चेहरा करके, खाने काबा नजर आए ना आए उसकी तरफ चेहरा करके आप दुआ करें। अल्लाह ताला सफा और मरवा पर की गई हुई दुआओं को कबूल फरमाता है। सही में सफा मरवा के दरमियान दौड़ते हुए सही में जो दुआ करें अल्लाह उसे कबूल फरमाता है। मकाम इब्राहिम के पीछे ये खाने काबा, ये मकाम इब्राहिम, तो यहाँ खड़े होकर दुआ करो अल्लाह ताला कबूल फरमाता ही है। तो मकाम इब्राहिम के पास, इसी तरह अरफात में, मुजदलफा में, मीना में अल्लाह ताला दुआएं कबूल फरमाता है। और इसी तरह जमरात के पास, तीन वो शैतान के जो सुतून बनाए हुए पत्थर, ये जमरात यानी कंकर मारने की जगह, तो इन तीनों जमरात के पास दुआ करना ये भी कबूलियत के मकामात हैं। इसी तरह से अंबिया इकराम के मसारात पर, सालेहीन के मकामात पर, उनके मसारात पर खड़े होकर दुआ करना ये भी कबूलियत के मकामात हैं। अच्छा, किन लोगों की दुआ सबसे ज़्यादा कबूल होती है, किन लोगों की दुआ सबसे ज़्यादा कबूल होती है? तो सबसे पहले रोज़ेदारों की दुआ, रोज़ेदारों की दुआ अल्लाह बहुत ज़्यादा कबूल फरमाता है। इसी तरह से आदिल बादशाह, अदल इंसाफ करने वाला बादशाह, अल्लाह उसकी दुआ को भी बहुत जल्दी कबूल फरमाता है और वो मुस्तजाब दावत होते हैं। कौन? आदिल बादशाह। आप देखें सूरह कहफ का जो असहाबे कहफ का पूरा वाकया अल्लाह ने कुरान में बयान फरमाया, वहाँ उसका भी जिक्र है कि ये असहाबे कहफ को उठाया क्यों गया, ये जालिम बादशाह से बचकर भागे और ग़ार में जाकर सो गए, तक सोते रहे 310 या 13 साल सोते रहे, 350 से। अब उठे क्यों, ये बीच में उठे क्यों? कहते तो उसकी वजह ये थी कि उस जमाने में कुछ लोगों ने कयामत का इनकार कर दिया, कयामत का इनकार किया, भाई कयामत यानी एक बार जिंदगी जो है वो एक है, ये दुनिया की लाइफ ही लाइफ है, इसमें जितने मज़े करने हो ऐशो आराम करने हो कर लो, मरने के बाद दोबारा ज़िंदगी मिलने वाली नहीं, तो मरने के बाद दोबारा जिया यानी जीने पर, उठाए जाने पर और कयामत के दिन का इनकार कर दिया कि अल्लाह दोबारा उठाएगा नहीं। वो बादशाह मोमिन था, ईमान वाला था, उसे यानी बड़ा गम था, वो बड़ा नेक बादशाह था, आदिल अदल इंसाफ वाला बादशाह, तो उससे बड़ा टेंशन था, बड़ा गम था कि यार ये लोग जो हैं, कुछ लोग सारे नहीं, कुछ ऐसे थे जो कयामत का इनकार कर रहे थे, वो अपनी रातों की इबादत में रब की बारगाह में गिड़गिड़ाकर दुआएं कर रहा था, ए मौला तू कुछ ऐसा करिश्मा दिखा कि इन्हें कयामत के दिन पर और दोबारा उठाए जाने पर यकीन आ जाए, ईमान ले आए ये लोग, है तो मुसलमान लेकिन कयामत का इनकार कर दिया। तो अल्लाह तबारक व तआला ने इस आदिल बादशाह की दुआ कबूल फरमाई, असहाबे कहफ को खड़ा कर दिया, उन्हें बेदार कर दिया ताकि वो दलील बन जाए कि जैसे हमने 350 साल इन्हें सुलाकर फिर उठाया, वैसे ही हर मरने वाले को उसकी कब्र से हम दोबारा उठाएंगे, दोबारा उठाएंगे। ये तो आदिल बादशाह की दुआ। इसी तरह मजलूम की दुआ अल्लाह बड़ी जल्दी कबूल फरमाता,
مظلوم کی, یعنی کسی نے اس پر ظلم کیا اور اس نے بد دعا کر دی, اللہ تعالیٰ فوراً اس کی دعا کو قبول فرما لیتا ہے. مظلوم کی دعا ڈائریکٹ عرش سے جا کر ٹکراتی ہے, عرش کو ہلا دیتی ہے مظلوم کی بد دعا. اسی طرح ماں باپ کی دعا, ماں باپ کی دعا یہ بھی بڑی جلدی قبول ہوتی ہے. اور اسی لیے ایک بات مجھے یاد آتی ہے کہ ماں باپ کو چاہیے کہ وہ, خاص طور پر باپ تو ایسا نہیں ہوتا لیکن مائیں ایسے ہوتی ہیں, مائیں ایسی ہوتی ہے کہ چھوٹی چھوٹی بات میں اپنی اولاد کو گالیاں دیتی رہتی ہیں, بد دعائیں دیتی رہتی ہیں, غصے میں ہے نا, وہ دفتر آ کر یعنی اسکول کا بیگ آ کر پھینک دیا. اب جب بیگ ادھر یعنی زمین پہ پھینکا تو یعنی تیرا جنازہ اٹھے, تو مر جائے, تو ایسا, تو پہنا, تو ڈھیکا, بد دعائیں, یعنی ایسے ان کو نہیں لگتا کہ اب بد دعائیں دے رہی ہیں, لیکن وہ ہوتی تو بد دعائیں ہیں, وہ برے کلمات. اگر وہ قبولیت کے اوقات ہوں اور اللہ اس بیٹے کے حق میں ماں کی یہ الفاظ قبول کر لے تو بیٹے کا کیا ہوگا, ہے نا. تو ماں باپ کو چاہیے کہ اپنی اولاد کے لیے نیک دعائیں ہی کریں, بد دعائیں نہ کریں, اس لیے کہ ماں باپ کی دعائیں جو ہے وہ بڑی قبول ہوتی ہے. اسی طرح مسافر کی دعا قبول ہوتی ہے. کوئی بندہ سفر پر جا رہا ہو تو ہم اس سے کہیں کہ بھائی سفر میں ہم سے دعا ہمارے لیے دعا کرنا. وہ سفر میں جو دعائیں کرے گا, چونکہ سفر بھی مصیبت و پریشانی کے حالات ہیں, سفر یہ بڑی یعنی مصیبت و پریشانی کے اوقات ہیں, اس میں بھی بندہ اپنے رب سے مانگتا ہے, اللہ عطا فرماتا ہے, تو مسافر کی دعا قبول کرتا ہے. تو حج کے لیے جو جا رہا ہوں, عمرے کے لیے ہمارے بھائی جانے والے ہیں, ہم ان سے کہیں کہ آپ سفر میں ہمارے لیے, وہاں تو کرنا ہی, سفر میں بھی دعا کرنا ہے نا. تو یہ یعنی مسافر کی دعا قبول ہوتی ہے. اسی طرح سے جب حاجی حج کر کے واپس آئے, حاجی حج کر کے واپس آئے تو جب تک وہ گھر نہ پہنچے, راستے میں ہو, اس سے دعا کروا لو. حاجی آیا بامبے سے آ رہا ہے تو بامبے میں ملاقات کر لو, یا شہر میں آئے تو یہیں ہے نا, پلیٹ فارم پر, بس ڈیپو پر, یا راستے میں محلوں میں اس سے ملاقات کر, اس سے کہو دعا کر ہمارے لیے, دعا کر, ہے نا. وہ گھر پہنچے اس سے پہلے اس سے دعائیں کرواؤ, اللہ تعالیٰ اس کی بھی دعا قبول فرماتا ہے. تو حاجی کے جو حاجی جو حج کر کے واپس پلٹا ہو اور ابھی گھر میں یعنی گھر نہ پہنچے, اس سے پہلے اللہ تعالیٰ اس کی دعاؤں کو قبول فرماتا ہے. اسی طرح سے مسلمان, کوئی مسلمان کسی مسلمان کی پیٹھ کے پیچھے دعا کرے, سامنے دعا کرنا وہ تو الگ چیز, میں نے آپ کے لیے اللہ آپ کو خوش رکھے, اللہ آپ کو روزی میں برکت دے وغیرہ, آپ کے سامنے دعا کروں, قبول ہو بھی سکتی نہیں بھی ہو سکتی, دونوں اندیشے ہیں. لیکن پیٹھ پیچھے, پیٹھ کے پیچھے, وہ بندہ یہاں موجود نہیں اور ہم نے کہا کہ اللہ تعالیٰ فلاں بندے کو یہ نعمت عطا فرمائے, اس کے رزق میں برکت عطا فرمائے, اس سے دونوں جہان کی خوشیاں عطا فرمائے, تو اللہ تعالیٰ اس پیٹھ کے پیچھے کی ہوئی دعائیں فوراً قبول کر لیتا ہے, فوراً قبول فرماتا ہے. اور اسی طرح سے اللہ کی راہ میں جو جہاد کے لیے نکلا, اللہ مجاہد کی دعاؤں کو بھی قبول فرماتا ہے. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اللہ کے لیے, اللہ کی بارگاہ میں نیک دعائیں کریں. اچھا, گناہ کی دعائیں کرنا, حرام کی دعائیں کرنا ہے نا, یہ منع ہے, یہ منع ہے. آپ ناجائز کاموں کے لیے, یا اللہ دعا کر رہا ہے بندہ ماذا اللہ, حالانکہ کرنی نہیں چاہیے, لیکن ماذا اللہ اللہ کی بارگاہ میں دعا کر رہا ہے, اللہ آج جوئے میں میں بہت جیتوں, ہاروں ہی نہیں, ماذا اللہ, تو ایسی دعا کرنا حرام. اللہ یعنی آج میں چوری کرنے جاؤں, میں یعنی کامیابی سے چوری کروں, پکڑا نہ جاؤں اور مجھے چوری میں بہت مال ملے, یا ڈاکہ ماروں بینک میں, کامیابی عطا فرما, ماذا اللہ. تو ایسی دعائیں یعنی حرام کام کے لیے دعائیں نہیں کرنی چاہیے, ناجائز کاموں کے لیے دعائیں نہیں. آپ یعنی میوزک بجانے میں جا رہے ہیں یا سنگنگ میں جا رہے ہیں اور دعا کریں اللہ مجھے سنگنگ میں کامیابی عطا فرما, گانے گانے جا رہا ہوں اس میں کامیابی عطا فرما, ماذا اللہ. اللہ سے ایسے ناجائز اور حرام کاموں کی دعائیں نہ مانگیں. اور اسی طرح سے محال چیز کی دعا بھی نہ مانگیں, محال چیز کی دعا نہ مانگیں. اے اللہ تو مجھے جو ہے آسمانوں میں سیر کرنا کرنے والی کوئی چیز عطا فرما دے کہ میں بادلوں میں اڑتا پھروں, آسمانوں میں اڑتا پھروں, یا اللہ تو مجھے ایسا عطا کر دے وہ چیز, یعنی ایسی چیز ہے جو محال ہے, آپ کو نہیں مل, یا اللہ مجھے سونے کا پہاڑ عطا کر دے, یا یہ کہ یا اللہ تو مجھے ایسا کر دے کہ میرے ساتھ سونے کے پہاڑ چلنے لگ جائیں, وغیرہ وغیرہ, اس طرح کی محال دعائیں نہ کریں. اور اگر یعنی دعا کے قبول ہونے میں دیر بھی ہو, تاخیر بھی ہو, تو شکوہ شکایت نہ کرے, بلکہ دعائیں کرتا رہے, ہو سکتا ہے کسی دن اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی دعا قبول فرما ہی لے. تو یہ دعاؤں کے آداب تھے, اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں حکم دیا کہ تم دعائیں کرتے رہو,
मैं तुम्हारी दुआओं पर लबैक कहता हूँ और फिर ये के फलयस्तजीबुली वलयुमिनु भी, तुम मेरा कहा मानो, ये सबसे अहम चीज है। हम अल्लाह का कहा मानने लगेंगे तो अल्लाह हमारा कहा मान लेगा और फिर हम अल्लाह से जो भी दुआ करेंगे, आप देखें ना औलिया इकराम होते हैं, सालेहीन होते हैं, वो दुआ करते हैं। एक मुझे एक बात याद आई, देखें दुआ करने के भी उनके अंदाज निराले होते हैं, कैसे कैसे दुआएं करते हैं। गौसे आजम की फूफी, अब उनके ज़माने में जो है कहत साली हुई, यानी बारिश नहीं बरस रही थी, तो लोग जो है उनकी फूफी के पास गए कि आप यानी दुआ करें कि अल्लाह तबारक व तआला जो है बारिश बरसा दे, बारिश नहीं बरस रही। वो गई घर के अंदर, झाड़ू लेकर आई। अब देखिए दुआ, ये दुआ क्या कर रही, झाड़ू लेकर आई और अपने आंगन में झाड़ू लगाया, सारा कचरा साफ कर दिया, आंगन में झाड़ू लगा दिया, फिर रब की बारगाह में अपना यानी हाथ उठाए, दुआ किया, मौला मैंने आंगन झाड़ दिया है, पानी का छिड़काव तू कर दे, पानी तू छिड़क दे। फौरन बारिश बरसने लगी। तो ये उनकी यानी जुबान यूं हरकत करती है और अल्लाह ताला पूरा फरमा देता है। ये क्यों होता है ऐसा, क्यों ऐसा होता है कि चूंकि उन्होंने आमाल के जरिए, आमाल सालिहा के जरिए, अल्लाह की इताअत के जरिए अपने आप को रब की बारगाह में मनवा लिया है, अपने आप को रब की बारगाह में मनवा लिया, तो अब वो जो कहते हैं अल्लाह पूरा फरमा देता है। तो हम भी आमाले सालेहा करें, अल्लाह की इताअत करें, अल्लाह तबारक व तआला हमारी भी दुआओं को फौरन कबूल फरमाएगा, हम भी मुस्तजाब रब की बारगाह में बन जाएंगे। अल्लाह तबारक व तआला हमें भी सालेहीन के ज़ुमरों में शामिल फरमाए, हमें अल्लाह की इताअत और उसकी फरमाबरदारी की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हमारी दुआओं को अपनी बारगाह में अपने महबूबों के सदक़े में कबूल फरमाए। आमीन।